देखो हड़कंप मच गया जब इस मछुआरे को 100 साल पुरानी मछली के अंदर किसी बच्ची के रोने की आवाज आने लगी। दरअसल यह घटना है बिहार की, जहां पर एक मछुआरा सुबह को मछली पकड़ने जाता है और समुद्र में से एक बहुत बड़ी मछली पकड़कर लेकर आता है। लेकिन यह जैसे ही मछली को पकड़कर लाता है तो उसके अंदर से बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी। तब यह मछुआरा बिना समय गवाए उस मछली को काटने लगता है और जैसे ही यह इस मछली को काटता है तो उसके अंदर तो कुछ ऐसा निकल गया जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। आइए उसे देखते हैं, पर वह देखने से पहले बेटा तुझे मेरी कसम, आज तू मुझे इग्नोर नहीं करेगा। तू मुझे लाइक फॉलो करके अपने 10 मित्र के पास भेज। ये वीडियो और कमेंट में मेरा नाम लिख। अगर इतना करेगा तो तेरे पास पैसे ही पैसे आ जाएंगे। बाद में इस मछली के अंदर तो सोना निकलता है।